आज मेरे पास कस्टमर जो है आईफोन 11 ले लेके आए थे, जिसमें आवाज़ नहीं आ रही बोल रहे थे वो। तो मैं चेक करा तो उसके अंदर स्पीकर में डस्ट फुल भरे हुआ था, और चेक करा मैं और ट्विज़र से क्लीन कर दिया। और साथ ही साथ में जो है उसके अंदर लिक्विड भी गया हुआ था। तो लिक्विड गया तो कभी भी क्या है, खाली ट्विज़र से साफ़ करे या ब्रश से साफ़ करे तो नहीं होता वो, उसके अंदर जो है आईपी डालना पड़ता, थिनर बोलते हैं ना अपन, वो थोड़ा बहुत आईपी भी डाल देना पड़ता। उसके बाद जो है ज़्यादा नहीं, ज़्यादा डाले तो क्या है स्पीकर फट जाता दूसरी जगह से जाके। थोड़ा बहुत डालना है अपने को, डाल के जो है स्टील ब्रश से या कौन सा भी आपका सॉफ्ट ब्रश से जो है अपन साफ़ कर लिए तो स्पीकर सही हो जाता। अपने को ग्लास स्पीकर चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और कस्टमर चाह रहे थे कि ग्लास भी डालना है उनके फ़ोन पे, टेम्पर ग्लास, तो वो भी डाल दे रहा हूँ मैं। कस्टमर चाह रहे थे कि उनका स्पीकर ही चेंज करना, मैं बताया कि कस्टमर को इतने से काम हो जाता अपना। और ऐसे और वीडियोस के लिए आप लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट करिए। और आपके भी आईफोन में अगर कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसका जवाब देने के लिए पूरी कोशिश करूँगा मैं। और ये अपना मोबाइल रेडी हो चुका है, टेम्पर ग्लास डाल दिया मैं।